Bande Guru Pada Dandam Bhakta Vinda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nityananda Sahoditam Sri Nanda Nandana Bande Radhika Charana Dayam Gopijano Samayuktam Vrindavanam Vāñca kalpadarvasya kipāsindhu vyavaca Patitānaṁ pāvanebhya vaiṣṇavebhyo namo namaḥ Mukam karoti vācālaṁ paṅgulaṁ haiti girin Yat kipātam aṁ vande paramānanda mādhavam Vrindāvai tulsirebhai piyāvai keśvasvacha Krishna Bhakti Vade Devi Satya Vatvai Namo Nama Narayana Namaskritta Naram Chaiva Narottama Deving Saraswati Vyasam Tato Jayo Mudire Sankirtane Krishna Kathopadeshe Gauriya Patrasya Prakasane Cha Sadhanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodaksha Jagod Varunya Deyam Sada Paribhavagna Mavishtaduham Tethas Padam Siva Virenchanutam Saranyam Vetatiham Panudaval Bhavadibhutam Bande Mahapurusate Charna Ravindam Yat pada pallavana kachandamani chataya Vispurji tukama pigabodu swadarshi Purana huragra sasagra saramuti Saradhikamai kada kipam karoshi Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Vinda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Vinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Ayanulambita bhujo kanaka bodhato Sankirtanai kapitaro kamalayatakso Vishambaro dijavaro jugadharma palo Bande jagat priya karo karuna bhutaro Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Ajanulambita bhujo kanaka bodhato Sankirtanai kapitaro kamalayatakso Vishambaro dijavaro jugadharma palo Bande jagat priya karo karuna avataro Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibbarupam Bhuktim Cha Muktim Cha Dada Sinitam Bhavanu Rupena Sadhanarana Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalabam
Gauri Nirantara Vibhushi Tavam Bhagam Narayuno Priyamanangamada Upaharam Varanasi Purapati Vajavi Shanatham Vagisha Jusha Vadane Lakshmi Jasracha Bhakshasi Yasyasti Hide Sambhid Pam Nishingamaham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Jadri Chayamat Kathadu Yato Shaddhastu Yopamana No nirvinna nati shakta bhakti yogo asya siddhidaha Jadrichaya mat kathadau yato saddhastu yapamano No nirvinna nati shakta bhakti yogo asya siddhidaha Jadrichaya mat kathadau yato saddhastu yapamano No nirvinna nati shakta bhakti yoga asya siddhidaha Gauriya Goshtipati Sisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Jagat Prabhupada Paramahansa Jagat Guruji ne bataye har halat mein kisi bhi situation mein hari bhajan nahi chhodna bhagwan ka hari katha hari kirtan nahi chhodna Gauriya Goshtipati, Srisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Paramahansa Jagat Guruji ne bataye har halat mein apna jindagi mein hari bhajan banaye rakhna kisi bhi halat se hari bhajan nahi chhodna hari katha hari kirtan ya bhajan ka sarvasya hai ye kabhi nahi chhodna जिसका हरि कथा कीर्तन में रुचि है यूं समझ लो कि उसका बेड़ा पार हो गया जिसका हरि कथा में रुचि है हरि कथा हरि कीर्तन में यूं समझ लो कि इसका बेड़ा पार हो गया श्री चैतन्य महाप्रभु जी ने नीलाचल पुरुषोत्तम धाम में पद्म पद्मन मिश्रो बोल के एक पार्षद है ठाकुर जी का जब श्रीमान महाप्रभु का पास हरि कथा सुनने के लिए आरजी पेश किया प्रभु हम हरि कथा सुनना चाहते आप थोड़ा कृपा करके महाप्रभु जी ने प्रशंसा किया आपका हरि कथा में रुचि है आप महाभाग्यवान हो जिसका हरि कथा में रुचि है वही बड़ा भाग्यवान है अहो भाग्य से होता है लेकिन ये भी सच्चा बात है भजन की रास्ते में करोड़ों करोड़ों कांटे बिछाए हुए हैं कैसे चले कहां पांव रखे कहां पैर धरे हर जगह कांटे कांटे हैं चारों ओर से मुसीबत है इसीलिए प्रबोधानंद सरस्वती पाद जी ने बताया भक्तिपात इहो कंठक कोटि रुद्ध हा हा कजामि की महम करोमि चैतन्य चंद यदि नाद्यम किपाम करोषि भक्तिपात इहो कंठक कोटि रुद्ध करोड़ों करोड़ों कांटे विषय हुए ये कोई मामूली बात नहीं है अब जिसका तकदीर अच्छा है गुरु वैष्णव का अनुगत है हरि कथा कीर्तन में रुचि है उसको तो कोई रोक नहीं सकता रुकावट है बहुत तरह तरह का अपराध का पॉसिबिलिटी है सेवा अपराध नाम अपराध ये सारे विषय है
और बद्ध जीवों का अंदर में तरह तरह का अनर्थ बढ़ा हुआ है, सत्संग करने का कोई रुचि नहीं है और सत्संग छोड़कर जीने का कोई रास्ता ही नहीं है। सत्संग में रुचि नहीं है ये तो पक्का बात है, और सत्संग में रुचि नहीं है किसी भी आलस से, और सत्संग छोड़कर बेरा पार होने का कोई दूसरा कोई रास्ता है नहीं, एक ही रास्ता है। यह जगति सज्जन संगति रेखा भवति भवार्णवो तरणे नौका। यह जगति सज्जन संगति रेखा भवति भवार्णव तरणे नौका। ये जगत में और कोई रास्ता है नहीं, साधु संग। असाधु संग क्यों करे? क्योंकि भगवान प्रसंग आएगा, भगवान का प्रसंग, इसीलिए साधु संग मतलब हरिकथा प्रसंग आएगा ही है। सताम प्रसंग्यात मम वीर्य संविदो भवन्ति हितकर्ण रसायन कथ तज्जोसुनाद आसु अपवर्गणी सद्या भक्ति रति रणुक्रमिष्यति। ये तो स्वाभाविक है। और ये हाँ जो जो श्लोक देके शुरुआत किया वहां जदृच्छा मत कथा दो। जदृच्छा इसका जनरल मीनिंग क्या होता है? जदृच्छा ये जो शब्द है इसका अगर जनरल मीनिंग आप अगर पकड़ो तो इसका माने ये होता है, जदृच्छा मतलब स्वाभाविक साधारण रूप से भगवत इच्छा से कैसे क्या जदृच्छा बाय चांस होता है। जदृच्छा लेकिन जदृच्छा ये शब्दों का इनर मीनिंग है। जदृच्छा मतलब अहेतुकी बाय चांस कैसे कैसे हो गया जदृच्छा। तो ये जो जदृच्छा शब्द है इसका इनर मीनिंग क्या है? जीवों को सही पाठ जी ने बताया, जदृच्छा अहेतुकी कैसे कैसे हो गया जदृच्छा। स्वाभाविक रूप से कोई ऐसा माने साधारण मीनिंग होता है। और जदृच्छा शब्दों का अगर इनर मीनिंग पकड़ो, अंतर्निहित इसका गहरा विचार अगर समझने जाओ तो जीव गोस्वामी पाद जी ने बताया, जदृच्छा शब्दे केनापि परम स्वतंत्रो भगवत भक्त संगो तत्कृपा ज्ञातो मंगलदायना। जदृच्छा ऐसे ही स्वाभाविक रूप से बाय चांस, इसका कोई साधारण मीनिंग है जदृच्छा बाय चांस हो गया। लेकिन ये जदृच्छा शब्दों का जीव गोस्वामी पाद संदर्भ में मीनिंग लिखा है, बोला केनापि परम स्वतंत्र भगवत भक्त संगो तत्कृपा ज्ञातो मंगलोदयन, मंगलो उदयन भक्ति संदर्भ में जीव गोस्वामी पाद लिखा है। केनापि मने किसी भी हालत से, केनापि किसी भी तरीका से कैसे भी, परम स्वतंत्र मतलब परम स्वतंत्र भगवत भक्तों, क्योंकि एक भगवत भक्तों परमंशो
ये किसी का अधीन नहीं है, भगवान का अधीन है, इसीलिए परम स्वतंत्र। और परम स्वतंत्र का जनरल मीनिंग हो तो ये बड़ा घृणित, एक बड़ा घृणित मीनिंग आएगा। क्या है? क्योंकि प्रभुपाद जी ने बताए अनुगत्यहीन व्यक्ति पशु सदृश। जो व्यक्ति अनुगत्यहीन, किसी का कंट्रोलिंग में नहीं है, वो पशु का बराबर है, पशु से भी ज्यादा खत, पशु से भी ज्यादा है। परम स्वतंत्र, स्वतंत्र, और परम स्वतंत्र मतलब परम भगवान श्री कृष्ण का वशीभूत है। जगत का कोई नियम कानून इसको बांध नहीं सकता, ये माने हैं। परम स्वतंत्र भगवत भक्तो, इसका माने क्या है? या इसका माने हैं परम एब्सोल्यूट स्वतंत्र, मतलब जो दुनियादारी का रूल्स एंड रेगुलेशन नियम कानून से वशीभूत नहीं है, जो भगवान का प्रेम का द्वारा, प्रेम के द्वारा कंट्रोल्ड है। ही इज टोटली कंट्रोल्ड बाई लव अफेयर्स विद भगवान। भगवान का साथ जो प्रेम का रिश्ता है, इस प्रेम का रिश्ता के द्वारा वो जुड़ा हुआ है, इसीलिए बाहरी विचार में लगता है कि स्वतंत्र लगता है कि गौर किशोर बाबा जी मारे परम स्वतंत्र। क्या कब क्या करता है कोई पता नहीं, क्या इसका ये नियम कानून नहीं है, कुछ नहीं है। बंशीदास बाबा जी मारा क्या कर रहा है, ये सब उल्टा पलटा ये लगेगा। तो इसीलिए परम स्वतंत्र ये शब्दों बड़ा बड़ा अद्भुत, यू नो, इनर मीनिंग। परम स्वतंत्र भगवत भक्तो, और ये भगवत भक्तों के इनके तत्कृपा या तो मंगल अध्ययन, मतलब ये जो जदृच्छा जदृच्छया, ऐसे भी स्वाभाविक रूप से जदृच्छा साधारण रूप से हुआ, और यहाँ मीनिंग हुआ जदृच्छा का कोई परम भक्तों भगवान का इनके जो कृपा है किसी का ऊपर हो गया, और एक कृपा या तो मंगलोदयन, इसका लिए कृपा जो हुआ है, कृपा होने का बाद उसका जो तकदीर खुल गया, मंगलोदयन मंगल उदयन, इसका जो मंगल का रास्ता खुल गया, ये माने इधर हुआ। तो जदृच्छा मत कथा दो, भगवान का कथा, इसका तो ये तो मेडिसिन है, औषधि है। जदृच्छा किसी संत महात्मा का कृपा बन गया, भगवान कह रहे हैं तो मेरा मत कथा दो या तो सदस्य जो अपमान, तो मेरा कथा में रुचि हो जाता, मेरा कथा में रुचि हो जाता। अब मेरा कथा में रुचि हो गया तो यूं समझ लो इसका बेरा पार हो गया। क्यों? भगवान का कथा कीर्तन छोड़कर और तो कोई रास्ता खुला नहीं, कैसे जाएगा? तो और एक विषय है जिसका जिंदगी में विषयों का लिए नफरत नहीं है, लड़कियों के लिए या लड़का के लिए, किसी भी है, लड़का लड़की के लिए, लड़की लड़का के लिए कोई नफरत नहीं है, विषय के लिए कोई नफरत नहीं है, नॉन निर्विघ्न नातिशक्त। विषय के लिए कोई नफरत भी नहीं है और आकर्षण भी नहीं है, नॉन निर्विघ्न नातिशक्त। युक्त वैराग्यों का युक्त वैराग्यों का सहारा लेकर ये भगवान का भजन कर रहा है। जो शरीर का जरूरी है, जितना जरूरी है प्राण रक्षा के लिए, प्राण रक्षा के लिए जितना जरूरी है, बस उतना ही भगवान का कृपा समझकर, प्रसाद समझकर सब चीजों को ग्रहण करो। कपड़ा, मकान, भोजन पानी, जो कुछ भी है उसमें आकर्षण ना रहे और निर्विघ्न घृणा ना रहे,
कुछ नहीं, भगवान का प्रसाद ये विचार बनाकर गोहन करो और अपना जीवन जिंदगी को चलाओ, बस इतना ही है, भगवान का भजन करते चलो। लेकिन मैंने पहले ही बताया भजन के रास्ते में रुकावट है, बहुत सारे रुकावट है। भक्ति भक्त यो कंठ को कोटि रुद्धो, पहला समस्या ये है कि बद्ध जीवों का अंदर में अनर्थ है, चारों किस्म का अनर्थ है। मैंने बहुत पहले चर्चा किया, चारों किस्म का अनर्थ है। एक है असत्तिष्णा, दूसरा है हृदय दौर्बल्य, अपराध और स्वरूप विभ्रम। अपराध के बारे में हम आएंगे, नाम अपराध के बारे में भी यहाँ सेवा अपराध और दस विधा नाम अपराध भी, ये तत्त कर्म प्रवर्तनात्, अर्थात ये जो उपदेशामृत्यु का तीसरा नंबर श्लोक जो है, उत्साहत निश्चात द्वैजात तत्त कर्म प्रवर्तनात् संग त्यागात सदुवृत्ते षडभिर् भक्ति प्रसिद्ध थी। छ किस्म का भक्ति मैंने कई बार चर्चा किया, भक्ति का डायरेक्टली पोषण करने वाले, पुष्टि देने वाले ये है अन्वय, और व्यतिरिक्त मतलब जिसमें करने से भगवान, जिसमें भगवान का भजन का नुकसान हो सकता है, मतलब व्यतिरिक्त डायरेक्टली भगवान का भजन का पुष्टि देने वाले और व्यतिरिक्त रूप से नहीं करना, ये भी इनडायरेक्टली भगवान का भजन का पुष्टि देने वाला व्यतिरिक्त रूप से। सो अपराध स्वरूप विभ्रम हो गया, मैंने बोला असत्तिष्णा हृदय दौर्बल्य, असत्तिष्णा ध्यान दे, असत्तिष्णा हृदय दौर्बल्य, अपराध और स्वरूप विभ्रम, चारों किस्म का ये अनर्थ है। और ये चारों किस्म का जो अनर्थ है, ये अनर्थ का भी एक एक विषय का चार चार भेद है, एक एक विषय का चार चार भेद है। तो स्वरूप विभ्रम के बारे में पहले का चर्चा करें, स्वतत्व मैं कौन हूँ, कहाँ से आया, क्या विचार है, ये है। परतत्व माने भगवत तत्व, स्वतत्व अपने मैं कौन हूँ, जीवात्मा का स्टेटस क्या है, स्वतत्व परतत्व माने एब्सोल्यूट तत्व भगवत तत्व, ये सारे विषय में जो भ्रम है, मिसअंडरस्टैंडिंग मिसकंसेप्शन, जैसे एक्समिशन अविवेक का आनंद लेने वाले जो ग्रुप है, वो लोगों का विचार है जीव प्रेम करे जे जन से जन से विशेष, ऐसा बोल दिया, लेक्चर दे दिए, और अपना जिंदगी में मछली मांस सब खा रहा है, देखो क्या बात है। तो मतलब है इन्होंने लंबा चौड़ा भाषण दिया लेकिन इसका कोई रियलाइजेशन है ही नहीं। अगर रियलाइजेशन होता जीवात्मा कौन है तो ऐसा भाषण देने का कोई कीमत है नहीं। वो लोग सोचता है कि सिर्फ आदमी जो है ये जीव है, जीवे प्रेम करे जे जन, अरे जीव मतलब वो लोग सोचता है आदमी है, बाकी जो जितना सारे पेड़ पौधा है, पंछी हैं, जलचर स्थलचर जितना सारे प्राणी हैं, कीड़े मकोड़े हैं, सारे प्राणी हैं, सब प्राण है, प्राणी है, जीव है, लेकिन ये लोग का मिसकंसेप्शन।
ये लोग का टोटल मिसकंसेप्शन, परतत्व का बारे में भी ये लोगों का मिसकंसेप्शन है। ये लोग सोचता है ये एक आत्मावाद, वन आत्मा, एक ही आत्मा है, ये जो जीव है वो कुछ नहीं है। ये लोग का विचार है क्या है, एक जीव बात। ध्यान दे इस बात पर, इसको याद रखना, इसका नाम है एक जीव बात, अर्थात एक जीव बात, अर्थात जीव बहु नहीं है, एक जीव बात। वो जो भगवान है, भगवान का साथ तुलना दिया है, तुलना दिया है सूर्य भगवान को। ध्यान दे इस बात पर, कैसा मिसकंसेप्शन है देखो, कैसा पागलपंती है देखो, लेकिन बोलने वाला कोई नहीं है, बोलने वाला कोई नहीं है। देश का जो सबसे ऊपर है वो भी वो लोगों का बात ही सुनता है, ये चैतन्य महाप्रभु का बात नहीं सुनता है। देश का सबसे बड़ा जो है वो भी उन लोगों का ही बात सुनता है। इतना एनो पागलपंती देखो क्या बात है। ये लोगों का कहना है जैसे सूर्यदेव है, सूर्यदेव है, सूर्यदेव ऊपर में है, अब आप नीचे बहुत सारे पानी का पात्र रख दो, बहुत सारे पानी का पात्र रख दिया, सब में पानी भरा हुआ है। ये लोगों का कहना है जो हर पानी का अंदर में, हर पात्रों का पानी का अंदर में अगर आप देखो तो देखोगे सूर्यों का, सन गॉड का, सूर्यों का प्रतिफलन पड़ा है ऊपर। ऐसा करके जितना सारे काउंटलेस पात्र है, जल पात्र है, सबके का अंदर में एक ही सूर्य भगवान का रिफ्लेक्शन। ये लोग का यही विचार है, देखो क्या बात है। लेकिन भागवत जी महापुराण में, पुराण, किसी भी पुराण में, किसी उपनिषद में, वेदांतों में, किसी जगह इसका कोई अप्रूवल नहीं है। लेकिन दुनिया उल्लूक का पट्टा है, इसी बात को मानता है लोग, इसी बात को ही मानता है, वो सोता है ठीक ही बताए। मायावादी है, एक जीव बात, लेकिन जीव बहु है, अनगिनत है, ये शास्त्रों का विचार। तले तो देखो एक्टा इंटरनेशनल संस्था बना के रखा है, करोड़ों करोड़ों रुपया इसका डोनेशन आ रहा है, और बाहरी विचार में हॉस्पिटल खोल के रखा है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन खोल के रखा है, सब खोल के रखा है। आज दुनिया ये लोगों को ही मानता है अविवेक का, क्योंकि वो लोग अविवेक का आनंद है, अविवेक का आनंद ले रहा है ये लोग, अविवेक का आनंद ले रहा है, इसीलिए दुनिया उसको ही मानेगा। कोई भी एक प्रश्न मैंने किया है इसका, कोई भी आदमी का साथ मेरा मुलाकात कभी हुआ पहले, मैंने एक क्वेश्चन किया, इसका कोई उत्तर नहीं दे पाया, कोई उत्तर नहीं दे पा रहा, खाली बोल रहा है गौरियमठ जो है वो तार्किक है, इतना ही बोलता है, गौरियमठ तार्किक है, तात्विक, गौरियमठ तात्विक है। ऐसा विचार तो ये लोग का। देखो मेरा कहने का मतलब है, देखो दुनिया किस, दुनिया कैसे उल्टा रास्ता भी जा रहा है, पूरा उल्टा रास्ता, लेकिन बोले जाओ तो आपको, आपको मारने आएगा, सच्चा बोलने जाओ तो मारने आएगा, सच्चा कहो तो मारे लठा, जगत झूठा भुलाए, हैं सच्चा कहो तो मारे लठा, झूठा जगत भुलाए, गोरस गली गली फिरे, सूरा बैठल बिकाए। तो इन लोगों का शब्द देखो, एक इंटरनेशनल संस्था है और अविवेक का आनंद है लिया है, दुनिया का आदमी इसको ही मानता है। कितना आदमी हमारा प्रभुपाद का नाम जानता है, भक्ति सिद्धांत, इतना बड़ा जो महात्मा है, भगवान का निजी जन, जीव गोस्वामी, कौन आदमी जानता है बताओ, लेकिन ये लोगों का नाम है,
सारा देश देश में फैल गया। ये माया का प्रसाद है। माया देवी ऐसे ही चक्का चला रहे, सच्चा समझने नहीं देंगे। माया देवी किसी भी हालत से आपको सच्चाई का रास्ते में चलने नहीं देंगे, ये माया देवी का इरादा है। तो देखो, एक इंटरनेशनल संस्था है जिनके मायावादी गुरु हैं, चेला भी है मायावादी है, जो अमेरिका में भाषण दिया, क्लैपिंग लिया, सब कुछ किया, लेकिन इसको अपना तत्वों का बारे में ज्ञान नहीं है। स्वतत्व तो परतत्व एब्सोल्यूट गॉड परमेश्वर भगवान, इसका बारे में ज्ञान नहीं है। तो इसका स्वतत्व में ज्ञान नहीं है, परतत्व में ज्ञान नहीं है, इसका साधन साधन क्या करना चाहिए ये भी ज्ञान नहीं है। इसका ज्ञान ही नहीं है, साधु साधन कैसे करना है इसका भी ज्ञान नहीं है। साधु साधन तत्व में, साधु साधन तत्व में गलत भावना है, गलत फहमी है साधु साधन तत्व में। और विरोधी विषय में ये तो है गलत भावना, विरोधी विषय में गलत भावना। क्यों? ये लोग जो विरोधी विषय है इसी में डूबा हुआ है। आप समझा नहीं मेरा कहने का मतलब है, ये लोग भजन का जो विरोधी है, विरोध है, ये विरोध विषय विरोध तत्वों में डूबे हुए हैं और सोच रहा है कि मैं भजन कर रहा हूं। तो देखो कितना, एक तो है विरोध विषय भजन का ठीक विपरीत विषय में डूबे हुए हैं, जबकि भावना कर रहा है कि हमारा भजन बा कितना भजन कर रहा है सुंदर, और देश का सबसे बड़ा बड़ा जो नेता है इसी का ही पीछे दौड़ा है, इसी का पीछे दौड़ा है। तो स्वतत्व भी भ्रम, अपना तत्व क्या है जीवात्मा, परतत्व एब्सोल्यूट गॉड भगवान का तत्व का बारे में गलत भावना है। ये लोग सोचता है जो काली है वही कृष्ण है। देखो कितना अज्ञान है, जो काली है वो कृष्ण है। अरे जो काली हो कृष्ण कैसे हो सकता रे, हैं पागल हैं? इस उल्टा पलटा भाव, ओहो पागलपंथी। जो स्वतत्व में भ्रम, परतत्व में भ्रम, साधुजन तत्व में गलती है, साधुजन तत्व में भ्रम है, विरोधी विषय क्या है, और विरोधी विषय को ही यही ठीक है ये समझ के बैठा हुआ, तो विरोधी विषय में इसका भ्रम है। एक तो गया, दो नंबर असत तृष्णा, चार किस्म का है। एक है ओहिक पार ओहिक ऐषणा, ये जगत में इसी जगत में रहते समय ओहिक ऐषणा, बाल बच्चा पोता पोती बिल्डिंग बारी जमीन जायदाद सारे जो है ये ओहिक, हमारा नाम हो जाए चारों ओर ओहिक ऐषणा। पारत्रिक, यहाँ तक कि आदमी का अकल नहीं है किसी का, यहाँ तक कि मरने का बाद इसका नाम अमर रहे, अमर तो कुछ भी नहीं है। अमरावती भी अमर नहीं है, इंद्र भी अमर नहीं है, तो अमर कौन है? फिर भी ये लोग चाहता है कि मैं जगत से जाने का बाद मेरा नाम बने रहे, और ये जगत छोड़ने का बाद मेरा ऐसा लाभ हो जाए, मालामाल हो जाऊं। पारत्रिक तो ओहिक माने इस जगत में रहते समय वासना है, ऐषणा कामना। पारत्रिक मैं शरीर छोड़ने के बाद स्वर्ग में जाए मोच करे, ये पारत्रिक है, पारत्रिक ऐषणा ओहिक पारत्रिक है। भूतिकाम माने विभूति काम। बहुत सारे आदमी ऐसा है, नाम करता है, दुनिया में प्रचार कर दिया,
मैं 300,000 नाम करने वाले यहां तक कि ये भी कह देता है मैं 400,000 नाम करता हूं। हरिदास को भी पार कर गया, मैं हरिदास को भी पार करके 400,000 नाम करता हूं और दुनिया मेरा पास आओ, मेरा चरण में माथा टेको, मैं नामाचार्य जस्वी ऊपर हूं। ये है तो फिर अरे जो नाम करता है यो कोई प्रचार नहीं करेगा ऐसा कि मैं नाम करने वाला, अरे मेरे से काम होता भजन, मेरे से कुछ नहीं हो पाता, ऐसा दैन्य होता है। ये अपने को प्रचार नहीं करते। कृष्णनगर मठ में भारती महाराज जी से सुना है, कृष्णनगर मठ भारती महाराज जी से नहीं तो दामोदर महाराज किसी से सुना है, मैं सुना है भूल गया। तो कृष्णनगर मठ में चैतन्य श्री चैतन्य बोले एक भक्तो आया, एक बाबा आया सादा वेश, उन्होंने मठवासी को बोल दिया इधर एक लेबल चिपका दो, ये यहाँ 300,000 नाम करने वाला एक बाबा है। बोले यहाँ एक मठ का बाहर एक नोटिस दे दो, एक लेबल चिपका दो, यहाँ लिख दो यहाँ एक बाबा रहता है वो 300,000 नाम करता है। अरे जो 300,000 नाम करता है वो तो अपने को प्रचार नहीं करेगा, वो तो छुपे रहेगा, क्योंकि नाम का आनंद नमानंद, अगर नाम करते हुए लाभ पूजा प्रतिष्ठा वैभव प्रशंसा सब मांगे तो ठाकुर जी दे देगा। तो देखो ये जगत में रह, ये जगत में जीते जी जो कामना वासना है ये वही है। शरीर छोड़ने के बाद मैं स्वर्ग में जाऊं, वहां मजा ले लूं और मेरा नाम अमर रहे बने रहे, पारत्रिक ओषणा भूति वासना विभूति, विभूति मतलब ये नाम करते करते ऐसा हो जाए बाक्षिद्ध हो जाए, या तो विभूति अलग अलग सा विभूति आता है नाम के द्वारा सब चीज आ जाएगा मेरा पास, ये विभूति है। ये विभूति कामना करना उचित नहीं है। और मुक्ति का ये मुक्ति कामना ये भी असत्तृष्णा का अंदर है। तो देखो क्या कितना सारे अनर्थ कितना भयंकर है। पहले बताया स्वरूप विभ्रम, द्वितीय बताया असत्तृष्णा, ये भी चार किस्म का है। अपराध ये भी चार किस्म का है। कृष्ण नाम में अपराध, कृष्ण स्वरूप में अपराध, भक्तगणों में दूसरे नर है इन लोगों में अपराध। ये अपराध चार किस्म का है। और हृदय दौर्बल्य, वीकनेस ऑफ हार्ट, हृदय दौर्बल्य, ये क्या है? अंदर में कुछ डाल में कुछ काला है, अंदर में कुछ ऐसा भावना है कि बाहरी दृष्टि में मैं भजन कर रहा हूं लेकिन तुच्छा शक्ति, छोटे मोटे सामान्य विषय है इसमें आसक्ति है, तुच्छा शक्ति, कुटीनाटी, छोटे मोटे विषय पर लड़ाई करना, कुटिल हो जाना, ये कुटीनाटी। मास्टर जो दूसरे का जो तरक्की है इसको सहन करने में असमर्थता, इसका नाम है माश्चर्य। और माश्चर्य स्वप्रतिष्ठा, स्वप्रतिष्ठा माने हमारा नाम अमर रहे, चारों जयकार दे, मेरा आरती उतारे, मेरा दादाजी का मेरा परिवार का पूरा आरती उतारे जगत। तुम्हारा दादाजी का आरती क्यों उतारे जाएगा? बोले मेरा दादाजी है ना, तो मैं जो हूँ सबसे बड़ा हनुमान हूँ मैं, तो मेरा तो दादाजी का आरती उतारा जाएगा है। अरे तुम्हारा दादाजी का आरती क्यों करें हम? बोले हाँ करेगा, करना ही पड़ेगा, क्योंकि हम जो मालिक है ना, आप तो गुलाम हो,
आप करना ही पड़ेगा, मुझे मैं जो कहूँ वो करना पड़ेगा आपको, नहीं तो एक लात लगा के मटका बाहर दे देंगे आपको, दो मिनट लगेगा, गुंडा बुलाएंगे हैं। तो ये तो मेरा नियम है, बड़ा आचार्य हूं मैं। तो तुच्छा शक्ति कुटीनाटी माश्चर्य और सप्रतिष्ठा, ये सब गया। तो ये अनर्थ है। तो अनर्थ रहते समय पहला बात तो ये है, अनर्थ रहते समय, अनर्थ रहते समय कोई भजन नहीं कर सकता, ध्यान दे। अनर्थ रहते समय कोई भी किसी भी हालत से सच्चा भजन नहीं कर सकता। अनर्थ अनर्थ निवृत्ति का बात, अनर्थ निवृत्ति का बात भजन का सवाल पैदा होता है, अनर्थ निवृत्ति का बाद भजन का सवाल पैदा होता है, उसका पहले नहीं। फिर काल जो बात बताया था इस बात पर और थोड़ा चर्चा करना उचित है। मैंने भक्तिविनोद ठाकुर जी का अनुगत्व में, बहुत सारे भक्तिविनोद ठाकुर जी का अनुगत्व में, मैं भक्तिविनोद ठाकुर जी का अनुगत्व में उनके कृपा के द्वारा प्रेरित होकर खुल्लम खुल्ला, बहुत लंबा चौड़ा नहीं है, फिर भी कम भी नहीं है, ये चर्चा चल रहा है। किसी को टेंशन नहीं देना, काय मन बाक, काय मन बाक के द्वारा किसी को टेंशन नहीं देना, किसी को कष्ट नहीं देना। माने क्या है, मैंने काय मन और वाक्यों के द्वारा किसी को क्लेश नहीं देना, ये चैतन्य चैतन्यमृत में है लिखा हुआ है, काय मनोवाक्य कार्य उद्वेग ना दीवे। लेकिन सर्वभूतानुकंपा, सर्वभूतानुकंपा दिखाने वाले जो वास्तविक साधु हैं, ये लोग का विचार गंभीर है। जैसे भक्तिविनोद ठाकुर जी ने कीर्तन में भी लिखा है, कृष्णेर संसार करो छाड़ियो अनाचार, शायद सुने होंगे आप, नहीं सुने हैं ना, नहीं सुने हैं, कीर्तन नहीं करते हो तो कैसे सुनोगे। भक्तिविनोद ठाकुर जी ने कीर्तन में लिखा है, कृष्णेर संसार करो छाड़ी अनाचार, जीवे दया कृष्ण नाम सर्वधर्म सार। ध्यान दे इस बात पर, कृष्णों का संसार करना, आप आपका जो संसार है ये संसार नहीं है, मतलब जिस संसार में हर एक चीज कृष्णों का संतुष्टि के लिए, मेरा बीवी बच्चा घर बार जब कुछ संपत्ति है कुछ भी है, सारे ठाकुर जी का संतुष्टि के लिए कृष्ण संसार। जैसे शिवास पंडित का संसार, शिवानंद सेन का संसार, महा भक्तिविनोद ठाकुर जी का संसार, सारे भगवान का संतुष्टि के लिए सारे भगवान का संतुष्टि, ये संसार जो है ये कृष्ण संसार। जिस संसार में अपना लाभ पूजा प्रतिष्ठा फायदा लेने का एंजॉयमेंट सेंस ग्रेटिफिकेशन इंद्रिय तर्पण का विषय जोड़ा हुआ है, ये कभी भी कृष्ण का संसार नहीं हो सकता। तो भक्तिविनोद ठाकुर जी ने बताया दो शब्दों में, कृष्णे संसार करो छारी अनाचार, कृष्ण का संसार करना, अनाचार मतलब आचार वर्जित नहीं होना, अनाचार मतलब जो आचार लिखा हुआ है बा संत महात्मा का जिंदगी में देखा गया इस आचरण का विपरीत करना, इसका नाम है दुराचार अनाचार। कृष्ण संसार करो छाड़ी अनाचार मतलब जो आचरण है महापुरुष महाजनों के द्वारा दिखाया गया जो रास्ता है आचरण है उसी को ही करना, उसका विपरीत करने जाओ तो उसका दुराचार माना जाएगा। किसने संसार करो छरी होना चाह मतलब और एक माने होता है गुरु वैष्णव का अनुगत्य में सब कुछ करो, बस हो गया माने,
अगर सीधा माने करे, अगर इसका एकदम बिल्कुल सीधा माने करे तो माने यही होता है जो शुद्ध गुरु वैष्णव का अनुगत्य में रहो, बस हो गया। अनाचार वर्जित है, अनुगत्य में अगर आए कैसे अनाचार आएगा। तो कृष्ण संसार करो क्षारी अनाचार, मतलब शुद्ध गुरु वैष्णव का अनुगत्य में रहो, पल पल में विचार करते रहो मेरे से तो कोई गलती नहीं हो रहा है, क्या अपराध तो नहीं हो रहा है। अनजाने में जाने में, जाने अनजाने में किसी भी हालत से गुरु वैष्णव का उल्लंघन अपराध हो जाए तो मेरा जिंदगी में ये फांसी का फंदा बन जाता है। गुरु वैष्णव कुछ नहीं करता, गुरु वैष्णव कुछ नहीं बोलता, वो सब जानता है, सब जानता है। वो घुमा फिरा के बोलता है, घुमा फिरा के बातें करता है, गुरु वैष्णव जलता है, इच्छा करके भूखा बनता है। तो देखे मैं क्या क्या करे, देखे क्या करता है, इसलिए करता है। सो कृष्ण संसार करो छरियो नाचार, आज जीवे दया कृष्ण नाम सर्वधर्म साहब। जीवे दया मतलब जीवों को, जीवों को कृष्ण भक्ति का मार्ग छोड़कर किसी दूसरा चीज में नहीं ले जाना, किसी भी आलस से उसको भड़काना, भड़काना उचित नहीं है। तो ये जीवे दया है। जीवे दया मतलब जो जीवात्मा है इसका चरम मंगल का जो विषय रिलेटेड है। जीवे दया मतलब जीवात्मा जो है अंदर में जिसका साथ जोड़ा हुआ वास्तविक मंगल अर्थात कृष्ण भजन, इसी रास्ते में दिखा ये जीवे दया। जीवे दया का मतलब ये नहीं है ये इसको पेट भर के खिला दो और मस्तक में तेल दे दो। किसी किसी मायावादी, किसी मायावादी गुरु ने ऐसा बोला, अरे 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 काम करो, एक कांगाली भोजन करा दो, एक कांगाली लोगों को पहले मस्तक में तेल दे दो, वो ना के आए और भोजन करा। अरे भोजन कराने से उसका मंगल कैसे हो सकता, मस्तक में तेल देने से इसका मंगल कहाँ से आ गया है। ये तो मायावादी गुरु है, ये बोलता है एक काम करो, तुम्हारा पैसा है, तुम एक सारे गरीब लोग जो है ये कंगाली है उसको भोजन करा दो और मस्तक में तेल लगा दो, वो जो ना क्या आए है। ये क्या जीवात्मा का मंगल का विषय है क्या। पौपात का विचार जो है ये दुनिया का आदमी, दुनिया का आदमी सोचने जाए तो हवा से निकल जाएगा, माथा के ऊपर से समझ नहीं पाएगा। पौपात का जो कहना है विचार है, इतना गहरा विचार है पौपात कह रहे हैं। पौपात कह रहे हैं जीवों को कर्म मार्ग में, ज्ञान मार्ग में उल्टा पलटा रास्ता में उसको उसका जड़ जगत का मंगल का विषय उसको दिखा देना, ये जीव हिंसा, ये जीव हिंसा हो गया। इसको कृष्ण भजन का मार्ग नहीं बताया, जीव हिंसा हो गया। ये जो सारे विषय है जीवे दया कृष्ण नाम सर्वधर्म। तो जीवे दया मतलब जीवों को गुरु वैष्णव में भक्ति हो जाए, गुरु वैष्णव भगवान में भक्ति हो जाए। लेकिन मेरा विचार क्या है, भक्तिविनोद ठाकुर का विचार है, मैं अंग्रेजी कथा में आगे का अंग्रेजी कथा में इसको चर्चा करने का इच्छा पोषण कर रहा हूं। देखो बात यह बनता है जो जीव दया ये लोग बोल रहे हैं, लेकिन जीव दया तो प्रभुपाद कर रहे हैं, जीव दया तो ये लोग जीवात्मा का साथ जोड़ा हुआ जो विषय है उसमें उदासीन है। जीवात्मा का साथ, जीवात्मा का साथ जोड़ा हुआ जो विषय है एब्सोल्यूट विषय, इसको छोड़ के दूसरा रास्ता को दिखा रहे हैं, कर्म मार्ग, ज्ञान मार्ग, ये सब दिखाना जो है जीव हिंसा है। तो फिर ये जो जितना सारी चीज चर्चा में आ रहा है सारे तत्त कर्म प्रवर्तनात् अर्थात ये तत्त कर्म प्रवर्तन माने
ये विषय को करना और ये विषय को नहीं करना, नहीं करने से आपका भक्ति प्रोटेक्शन हो सकता है। आई बात समय में एक अन्य रूप से डायरेक्टली भक्ति का पोषक है और एक इनडायरेक्ट रूप से भक्ति का पोषक है। वैष्णव अपराध नहीं करना ये मेरा भक्ति का पोषक है इनडायरेक्टली। तो ये जो है दूसरे को उद्वेग नहीं देना, लेकिन हमारा वैष्णव ठाकुर पोपा जी कर रहे हैं, पोपा जी कर रहे हैं, आप लोगों को मैंने बहुत उद्वेग दिया, आप लोगों को बहुत उद्वेग दिया, मैंने बड़ा कड़वा प्रवचन दिया, आप लोगों को निष्कपट रूप से हरि भजन में लगाने के लिए, आप लोगों को निष्कपट रूप से हरि भजन में लगाने के लिए मैं कठोर वाणी बोला आप लोगों का मंगल के लिए, आप लोगों को निष्कपट रूप से हरि भजन में लगाने के लिए। ये कभी आप ये बात समझोगे है ना। तो ये जो कठोर वाणी बोला प्रभुपाद जी ने, इतना कड़वा प्रवचन बोला, कितना कठोर आयन सिद्धांत तो विचार बोला, ये भी हमारा मंगल कर लिए। तो प्रभुपाद कह रहे हैं काय मनोवाक्य कार्य उद्वेग न दिवे, ये श्लोक का नाजायज फायदा लेते हुए आप सत्य प्रवचन एब्सोल्यूट जो बातें हैं एब्सोल्यूट प्रवचन बोलना बंद नहीं करना। एब्सोल्यूट प्रवचन जो है ये बोलना बंद नहीं करना, हो सके कि दुनिया आपका खिलाफ चला जाए, आपके ऊपर गुस्सा कर दे, फिर भी ये लोगों का मंगल के लिए। एक नादान बच्चा पिताजी को एक लात लगा देता है, पिताजी फिर भी इसको मंगल के लिए चेष्टा करता है, हो सके कि दुनिया मेरा खिलाफ चला जाए, लेकिन फिर भी ये लोगों का एब्सोल्यूट मंगल के लिए मेरे को एक कड़वा प्रवचन बोलना पड़ेगा, कठोर वाणी बोलना पड़ेगा, आचरण दिखाना पड़ेगा, चाहे मेरा खिलाफ हो जाए पूरा दुनिया, फिर भी हर्जा नहीं है, खुद भी हर्जा नहीं है, लेकिन आचरण से आदर्श से एक बाल बाल भी मेरे को दफा नहीं होना। ये जो आदर्श है आचरण है जिसमें मैं प्रतिष्ठित होने के लिए हर वक्त दिन रात प्रयास प्रचेष्टा में लगा हुआ, यही मेरा भजन है, इससे बाल बाल का फराक भी मेरे को बिखर नहीं जाना, हट नहीं जाना, मैं हटने वाला नहीं हूं, मैं हटने वाला नहीं हूं। जड़ जगत का एक कवि, जड़ जगत का एक कवि रविंद्रनाथ टैगोर, ये नोबेल प्राइज पर मिला है इसको, इन्होंने लिखा है यदि तोर डाक सुने क्यों ना आशे तभी अकेला चलो रे। यदि अगर कोई इसका बानी मैं लेने के लिए तैयार नहीं हूं, मैंने कहने का मतलब है ऐसे ही मजा, ये ऐसे ही उठाया, इसका कोई आदर्श मैं लेने वाला थोड़ी हूं, ऐसे ही उठाया बात को, अच्छा लिखा है यदि तोर डाक सुने क्यों ना आशे तभी अकेला चलो रे। यदि अगर कोई तेरा पुकार में नहीं आ रहा है, पुकारने का बावजूद नहीं आ रहा है, फिर भी अकेला चलो, झंडा लेके गौड़िया मठ का झंडा लेके अकेला चलो, आगे बढ़ो, कोई बात नहीं, परम विजय जैसे कि संकीर्तनम, ये फ्लैग लेके गौड़िया मठ का आगे चलो, क्या आता है। तो सर्वभूत सर्वभूतानुकंपा सर्व जीवों को, बहुत सारे कहानी हैं प्रभुपाद का जिंदगी में, ये सब आप लोग समझोगे नहीं, बोलना भी उचित नहीं है, आप उल्टा समझोगे। सर्वभूत वो सर्वभूतानुकंपा मतलब सर्वभूत ने दया करना, दया करके कृष्ण भक्ति का विषय बोलना और कृष्ण भक्ति का मार्ग दिखाना, ये भी तत्त कर्म प्रवर्तनात् का अंदर में आता है। अगर दुनिया में एक भी जीवात्मा
मैं उद्धार कर सकूं, फिर भी भगवान बड़ा प्रसन्न हो जाएगा मेरा ऊपर। और सेवा अपराध और नाम अपराध के बारे में बहुत सारे चर्चा है। सेवा अपराध इतना 27-28 के बहुत सारे चर्चा है। अगर हो सके तो नेक्स्ट वीक, अगले सप्ताह मैं विचार करने के लिए तैयार हूं। सेवा अपराध कैसे कैसे सेवा अपराध होता है, हो कैसे कैसे सेवा अपराध। मेरा ख्याल से रसामृत सिंधु बांग्ला चर्चा किया था कार्तिक महीना में, इस समय में भी मैंने चर्चा किया था थोड़ा बहुत, जहां तक मेरा याद है। अभी ये सेवा अपराध का बाद हम चर्चा करेंगे। और 10 किस्म का नाम अपराध, जिसका विषय में हर हालत में आपको होशियार रहना है। हर हालत में, जाने अनजाने में, किसी भी हालत से, हर हालत में इस 10 किस्म का अपराध का विषय आपको, आप इस विषय में आपको होशियार रहना है। क्यों? अगर अपराध हो गया तो गया सब कुछ, गया सब कुछ गया। देखो 10 विधा नाम अपराध का पहले ही बताया था, शताम निंदा नामनहु परमापराधम वितनुते यतः ख्यातिम यातम कथमु सहते तद विगर्हम। है मतलब क्या है, ये पद्म पुराण में लिखा हुआ है। शताम निंदा, देखो पहले ही साधु निंदा गिनती में है। ये नामनह अर्थात नाम का चरण में परम अपराधम वितनुते, अर्थात परम अपराध लाएगा। क्यों? ये साधु महात्मा संत महात्मा जो है अपना एब्सोल्यूट अप्राकृत प्रवचन के द्वारा भगवान का नाम धाम महिमा का प्रचार कर रहा है, और इसका ही आप निंदा करो तो नाम प्रभु कैसे सहन करे। नाम प्रभु का लिए जिसका जिंदगी में डेडिकेटेड है, और उसी संत महात्मा का निंदा शुरू करो तो नाम कैसे आपका सहन करे। सो शताम निंदा नामनः परमापराधम वितनुते यतः ख्यातिम यातम कथमु सहते तद विगर्हम विगर्हम। दूसरा नंबर है शिवोशो श्री विष्णोर यो इहो गुण नामादि सकलम धिया भिन्नम पश्येत सखलु हरि नामाहित कहा। मतलब पहला साधु निंदा बताया, दूसरा गुरुभावज्ञा नाम में अर्थवाद, नाम का पावर लेकर नाम में पाप बुद्धि, दूसरा शुभ कर्मों के साथ नाम का एक जैसा विचार करना, श्रद्धाहीन व्यक्ति को नाम उपदेश देना, ये सारे हमने क्या साधु अनाद साधु निंदा है। और शिव आदि सब कोई को भगवान से अलग सा एक ईश्वर है, सब एक है, मतलब अचिंत विधावेद विचार के द्वारा शंकर भगवान से अभिन्न है, ऐसा विचार नहीं करते हुए आप अगर सोचो तो शंकर आदि सब भिन्न है, अलग सा ईश्वर है, तो साधु का अनादर अन्य अत शंकर ब्रह्मा आदि इसको ईशो ज्ञान परम ईश्वर ज्ञान ये भगवान है। गुरु का अवज्ञा करना, नाम शास्त्रों में अपमान विश्वास नहीं रखना, नाम में अर्थवाद, अरे नाम है अर्थवाद, नाम का अलग अलग सा बना बना के अर्थो आरोप आरोप अर्थो आरोप करना। नाम का इतना पावर है, ये अनंत काल का अपराध आदि पाप सब। इसका मतलब ये नहीं कि नाम का सहारा लेकर मैं कुछ भी पाप कर्म में लग जाऊं। आई बात समझ में? मैं जानता हूं कि नाम का इतना पावर, सो नाम को सहारा लेकर मैं आज भी पाप किया और फिर नाम किया, फिर नाम किया, फिर काल पाप किया, ये उचित नहीं। नाम बोले पाप बुद्धि।
दूसरा जाग यज्ञ आदि व्रत उपवास का स्वाद भगवान का नाम को एक जैसा समझना ये अपराध है। दूसरा शुभ कर्मों का साथ नाम का समता समान जैसा विचार करना अपराध है। और श्रद्धाहीन व्यक्ति को नाम देना, श्रद्धाहीन मतलब जो नाम सुनते ही चिढ़ जाता है, गाली देता है, मारने आता है। हाँ, श्रद्धाहीन मतलब जो नाम को नाम सुनने के बाद आक्रमण नहीं करता, और ठीक है उसका श्रद्धाहीन श्रद्धा पैदा हो जाएगा। लेकिन जो नाम को घृणा करता है, साधु को मारने जाता है, घृणा कर, वो नाम अपराध है, सबसे बड़ा। सो श्रद्धाहीन व्यक्ति को ही तो नाम देना है, ध्यान देना। इस बात का मैंने लंबा चौड़ा चर्चा किया था। अरे श्रद्धाहीन को ही तो नाम सुनाया जाए, अरे श्रद्धा है तो उसको नाम सुनाने से क्या फायदा, वो श्रद्धा है ही श्रद्धा। तो इसका माने क्या है, इसका व्याख्या मैंने किया था, याद है आपको शायद, और भूल गया, और आप भूल गया क्या याद है आपको। मैंने बताया था श्रद्धा अगर नाम में है तो उसको उसका सामने प्रचार करने क्यों जाऊं, प्रचार तो उसी का पास से जाना पड़ेगा। जिसका नाम में विश्वास नहीं है, भगवान ने विश्वास साधु में, इसी का पास ही तो प्रचार करने जाएंगे ना, कहाँ जाएंगे प्रचार। तो फिर माने क्या हुआ, माने ये है जो भगवान का नाम सुनते ही चिढ़ जाता है, गुस्सा में आकर मारने आता है, आई बात समझ में, मतलब नाम का उपदेश देने का बावजूद जो लेने के लिए तैयार नहीं उल्टा गाली देता है, उसी को नहीं देना, ठीक है। श्रद्धाहीन व्यक्ति को नाम दान करना उचित नहीं है। और भगवान का नाम का इतना महिमा सुनने का बावजूद नाम में श्रद्धा नहीं करना, ये सारे जो है 10 किस्म का नाम अपराध का बारे में मैंने से थोड़ा बहुत चर्चा की, ज़्यादा चर्चा नहीं कर पाया, क्षमा करे, उपाय भी नहीं है। ऐसा करते हुए आगे बढ़े तो सेवा अपराध नाम अपराध का बारे में भयंकर ये विचार है। ये जब तक सेवा अपराध और नाम अपराध के, जब तक सेवा अपराध और नाम अपराध से छुटकारा नहीं मिलता तब तक भजन होने का कोई चांस नहीं है, भजन होने का कोई चांस नहीं है। तो किसी को उद्वेग देना उचित नहीं है, ये चर्चा की, काल चर्चा किया, श्री कृष्ण छोड़कर दूसरा देव देवियों को आराधना निषिद्ध है, सख्त माना है। भगवान श्री कृष्ण छोड़कर दूसरा देव देवियों को अर्चन करना ठीक नहीं है। उसका पहले मैंने बताया था शोक आदि, शोका शोक आदि, शोक मोह आदि वर्जन करना उचित है। वो एकांतिक रूप से भगवान का भजन करना ये उचित है, ये विचार को काल पिछले आगे का दिन मैंने चर्चा किया, काल का दिन। तो सेवा अपराध वो 10 विधा नाम अपराध का, सेवा अपराध बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं। जैसे दो एक उदाहरण दे दिया आज, जैसे सेवा अपराध है, मैं थोड़ा बहुत उदाहरण दे देता हूं। जैसे मंदिर का गेट अब खुलने जा रहा, अर्थात विग्रह का जो मंदिर है, गर्भ मंदिर भगवान का जो मंदिर है, उसका खुलने जा रहा, तो बिना ताली ऐसा करके ताली देके महामंत्र या नहीं तो एक मां मंत्र, मंदिर खुलने का मंत्र है या ताली लगाकर भगवान का हरिनाम बोलकर खुलना, अंधेरे में भगवान का गात्र नहीं स्पर्श करना, पहले का दिन का जो निर्माल्य है, माला है, इसी को बिना उतारे नया माला दे दिया है ना, कुत्ता देख लिया, आप जो भोग ले जा रहे हो, आप जो भोग लगाने के लिए ले जा रहे हो, बंदर कुत्ता आदमी किसी को देखने का अधिकार नहीं है, आई बात समझ में, सेवा अपराध हो जाए।
ऐसा करके भगवान का अर्चन का टाइम पे मौन भंग करना, अर्थात अर्चन चल रहा है और किसी का साथ आप वार्तालाप कर रहे हो, अपराध हो जाएगा। वार्तालाप कर रहे हो अपराध हो जाएगा। क्यों? अर्चन में मौन भंग नहीं करना चाहिए, अर्चन में मौनता भंग नहीं करना चाहिए, चलेगी नहीं। तो ये हो गया अपराध, हो गया ना, अपराध हो गया। बासी फूल देके भगवान का अर्चन करना, सारे नाम अपराध। आपने भोजन कर लिया सुबह में उठकर 6 बजे बहुत पेट भरकर, और 7 बजे अब अर्चन करने के लिए जा रहे हो, सब सेवा अपराध। आपने बिस्तरा में सोया था, अचानक उठ के मंदिर में चला गया, ये सेवा अपराध हो गया। सारे सेवा अपराध, ऐसा बहुत सारे चीज है, बहुत सारे चीज है। कहां तक कहे, चलो ठीक है। शिव मूर्ति भगवान का विग्रह का सेवा का बारे में जो विचार है वो गुरु वैष्णव का मुखारविंद से आपको सुनना है, यह अपराध का। शिव अपराध से बचना है, लेकिन ऐसा भी कुछ सेवा अपराध है जिसको जाने अनजाने में आप कर दोगे, बिना सोचे समझे आप कर दोगे, आपको याद नहीं है। कुछ याद याद रखे, कहां तक याद रखे, असंभव है। तो ये सब जो छोटा मोटा अपराध है, ये सब जो जैसे वैसे मैंने बोला, आपका खाना हजम नहीं हुआ, आपका जो दोपहर को भंडारा पाया, दोपहर को आपने भंडारा पाया, आ खाना हजम नहीं हुआ, आपका गैस हो रहा है और घूम कर रहे हो, इसी हालत से भगवान का पास नहीं जाना। रात को बड़ा भंडारा खाया है, रात को बड़ा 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 भंडारा खाया है, रात को आपने बड़ा भंडारा खाया है और सुबह में इनडाइजेशन, हजम नहीं हो पाया, लेकिन आपको अर्चन करना है 6 बजे, तो अंदर में इनडाइजेशन है, हैं? अंदर में इनडाइजेशन है, आपको अच्छा नहीं लग रहा है, गैस हो रहा है, तो ये अर्चन करना अपराध हो गया, आपका लिए अपराध बन जाएगा। तो सेवा अपराध बहुत किस्म का हो सकता है, लेकिन बद्ध जीवों का बाप का भी हिम्मत नहीं है सारे सेवा अपराध को, सारे सेवा अपराध से बच के रहे। थोड़ा बहुत हो ही जाएगा, लेकिन ये जो थोड़ा बहुत हो ही जाएगा, इसका समाधान ये है कि हर रोज गीता का 2 चैप्टर पाठ करना, सेवा अपराध से मुक्ति कर, मुक्ति लेने के लिए हर रोज गीता का 2 चैप्टर पाठ करना। अगर ये भी आपका लिए संभव नहीं है, तो द्वादशी का दिन द्वादश रोज पाठ करना, और विशेष करके द्वादशी का दिन रात को बृंदाष्टकम पाठ करना, रोज बृंदाष्टकम पाठ करना, और विशेष करके द्वादशी का दिन रात को बृंदाष्टकम पाठ करना। ऐसा करने से ना सहस्र विष्णु नाम है, गौरांग नाम है, बहुत सारे हैं, लेकिन इसमें सेवा परस से आपको छुटकारा मिल सकता है। तो सेवा अपराध और 10 किस्म का नाम अपराध से बच के रहना रे बाबा हर वक्त। और जो शुद्ध महात्मा है, जैसे श्री भक्तिपुर श्री महाराज जी, ये लोगों के लिए सेवा अपराध नहीं टिकता है, होता ही नहीं। जिसका तन मन प्राण, जिसका तन मन प्राण भगवान से अर्पित है, उसको कैसे उल्टा हो सकता है? उल्टा तो उसका होगा
जिसका द्वितीय अभिनिवेश है, उल्टा तो उसका हो सकता जिसका सेकंड द्वितीय अभिनिवेश है, भगवान छोड़ के दूसरा चीजों में जिसका लगन है उसका लिए अपराध, बाकी जो संत महात्मा है परमहंस है वो लोगों का लिए कैसे हो सकता, वो लोगों तो होगा होगा नहीं, इसका तन मन प्राण भगवान में अर्पित है, तो इसके लिए इसका अपराध का कोई सवाल ही नहीं, इसका अपराध का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। पद्म पुराण में एक श्लोक लिखा हुआ है, मैं उसका थोड़ा बहुत चर्चा करना चाहता हूं, और काल हमने ये सब बताया, दूसरा देव देवियों का अर्चन करना माना है श्री कृष्ण छोड़कर, अगर करे भी तो इस विचार लेके करे कि शंकर भगवान कृष्ण भगवान का दास है और बड़ा प्रिय है वैष्णवानम जथास्तु, ये विचार लेके करे तो ठीक है, नहीं तो कामना वासना से प्रेरित, नहीं तो कामना वासना से प्रेरित होकर दुर्गा देवी काली देवी सब विषय का ये जो सेवा करने के पूजा करने के लिए जाए ये सख्त माना है, क्योंकि आप जाके क्या करोगे, भगवान तो बोल ही दिया है जो जो व्यक्ति आपको जो जो कुछ दे रहा है, कामई स्तोई स्तोईर हितो ज्ञान प्रपद्दन्ते अन्न देवता त्वाम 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 नियमम अस्तायो प्रकित्वा प्रकित्वा नियतः सया, अलग अलग सा कामना वासना से प्रेरित होकर ज्ञान खो बैठता है, ज्ञान अपहृत हो गया है जिन लोगों का, ये लोग अपना अपना पूर्व संस्कार के अनुसार जो स्वभाव है ये स्वभाव का अनुसार जो जो नियम कानून पालन करता है और दूसरा देव देवियों का उपासना करने ये करता है, हम करता है ये लोग काम नवासना लेके, क्या करूं, मानेगा भी नहीं क्या करूं, उपाय में नहीं। तो ये जो है भगवान ने बोला अहम ही सर्वयज्ञानम भक्त्या च प्रभुरेव च, भगवान इन एफर्मेटिव सेंस बताया जोर करके एकदम पक्का बता रहे अहम ही मैं ही, अगर मायावादी को बोलो ये भगवान श्री कृष्ण ऐसा अहम ही जय शिव ओंकारा पायावादी लोग सब निराकार है, तू भी निराकार है, अहम ही सर्वयोग्यानाम भक्त्या प्रभुरेव च, भगवान एफर्मेटिव सेंस में कह रहा है मैं ही अहम ही सर्वयोग्यानाम भक्ता, मैं तमाम दुनिया में जो यज्ञ चल रहे हैं कर्म युग ज्ञान युग जो भी युग चल रहा है अहम ही सर्वयज्ञानम भक्ता च प्रभुरेव च, मैं भक्ता और प्रभु मालिक हूं मैं, न तु माम अभियनंती तत्ते नातोश्चवंती थे, ये लोग मेरा तत्व को जानता नहीं, मेरा जो परमेश्वर तत्व है ये लोग जानता नहीं है, इसीलिए ये लोग का पतन होता है और पुनर्जन्म होता है, क्या करूं मैं, करने का कुछ है नहीं क्या करूं। सो सी पद्म पुराण में लिखा हुआ है
क्या लिखा हुआ है, सर्वापराध कृत ओपी मुच्चते हरि संश्रय हो। यहां लिखा हुआ है अगर बहुत सारे अपराध हो गया मेरे से, सिर्फ वैष्णव अपराध, बड़े बड़े वैष्णव अपराध, नाम अपराध, ये जो नहीं होना चाहिए, ये होने से कोई रास्ता, सारे रास्ता बंद हो जाएगा। जो वैष्णव विरोधी है, जो वैष्णवों का खिलाफ है, जो निंदा करता है, इसका लिए भगवान का दरवाजा बंद है, बंद है, बंद है, वो खुलेगा नहीं कभी। सर्वापराध कृत ओपी उच्चते हरि संशयो, अगर बहुत सारे अपराध किया है फिर भी भगवत चरण, भगवान का चरण का सहारा ले ले, सर्वो सर्वापराध कृत ओपी मुच्चते हरि संशय, अगर भगवान का आश्रय ले ले होता मंगल हो सकता है। और हरेर ओपी अपराधन जो कुर्याद दीपदो पांक्षन हो, मतलब हरेर ओपी अपराध, पहले श्री हरि को आश्रय करने से तमाम किस्म का अपराध का क्षय हो जाता है, लेकिन हरि का पति जैसे कल अपराध किया जा सकता है हरि का चरण में, अर्थात जो सब सेवा अपराध लिखित है ये समस्त नामाश्रय करने से हट जाता है। श्री नाम वैष्णव मात्र के उद्धार करें, श्री नाम एकमात्र, श्री नाम ही वैष्णव मात्र को उद्धार करता है। किंतु जिस 10 किस्म का नाम अपराध का बारे में मैंने बताया, जिस 10 किस्म का, 10 चर्चा किया मैंने, 10 नाम अपराध उल्लिखित है, लिखित है, और नाम भक्तों को जो नाम जप करने वाले, नाम आश्रित, नाम के चरण में आश्रित भक्तों को इसी अपराध अर्थात 10 किस्म का नाम अपराध अवश्य त्याग करना है। अगर ना करे, नामाश्रय बहाना करे, ते इसका पतन होगा ही होगा, आज नहीं तो काल। सर्वापराध कृत ओपी मुच्चते हरि संशय हो, हरेर ओपी अपराधानो य कुर्याद दीपदो पांक्षनो, नामाश्रय हो कदाचित स्वात् तरति एव स नामतः नामनो ही सर्वसुहृदो ही अपराधात् पतति अधः। तो फिर सर्वापराध कृत ओपी मुच्चते हरि संशय हो, सर्वा हरेर ओपी अपराधानो य कुर्याद द्विपदो पांक्षन नामाश्रय हो कदाचित स्वात् तरति एव स नामतः नामनो ही सर्वसुहृदो ही अपराधात् पतति अधः। जो लोग, जो संत महात्मा भगवान का नाम का प्रचार, महिमा प्रचार, उन लोगों का चरण में अपराध करने से नाम प्रभु भी उसको सकल, उसका सकल नहीं देखना चाहेंगे, होगा नहीं। ये बड़ा गंभीर विचार है। और एक विचार है, वो क्या है, न विष्णु वैष्णव निंदा परित्याग गुरु पदाश्रय। विष्णु वैष्णव का चरण में निंदा करना, विष्णु वैष्णव का चरण में निंदा करना, प्राकृतो पुरिया माने विष्णु को ले वो, देखो विष्णु का चरण में कैसा होता है,
चैतन्य चरित में लिखा हुआ है, प्राकृतो कोरिया माने विष्णु कलेवर अपराध नहीं तहार ऊपर, इसका उससे बढ़ के अपराध नहीं है, सबसे बड़ा भयंकर है। तो विष्णु वैष्णव निंदा परित्याग करना है, विष्णु वैष्णव निंदा परित्याग करना है हर हालत में। विष्णु वैष्णव निंदा सहन नहीं किया जाएगा, विष्णु वैष्णव निंदा त्याग करना ही है, नहीं करने से होगा नहीं। क्यों? भले जो मेरा आराध्य देव है उसका निंदा करे तो भजन काहे का है। जो आराध्य देव है विष्णु तत्व कृष्ण तत्व हम उसका निंदा करे तो ये कौन सी भजन है, हो ही नहीं सकता। वैष्णव निंदा परित्याग करना है और गुरु पदाश्रय अदौ गुरु पदाश्रय तस्मात कृष्ण दीक्षादि शिक्षणम अदौ गुरु पदाश्रय गुरु पदाश्रय गुरु वैष्णव निंदा का त्याग करना। मैंने काल सायंकालीन काल सायंकालीन हरिकथा में मैं बात को उठाया था अंतिम में, जे महाप्रभु ये उदाहरण दिया है, महाप्रभु जी ने बताया, समझो कि एक बड़ा दूध की पात्र है, मीठा मीठा मिल्क मिल्क दूध, बड़ा पक्का दूध है जिसमें कोई मिलावटी नहीं है, एक बड़ा पात्र भरपूर मिल्क है। मैंने गया था मिदनापुर में एक जगह और कहाँ कहे नाम और मेचेदा होकर मैंने गया था, अंदर में लेके गया गाड़ी करके एक रात के लिए, वृंदावन से शहरापुरी शहरापुरी से उधर गया, वो छोड़ेगा नहीं, मतलब एक रात दो घंटा बताएंगे। तो जाके देखा घर में चारों ओर दूध और फल, बोले बाबा कुछ नहीं खाता पूरा फल और दूध, अरे राम राम एक रात में कितना दूध पियेंगे, कितना दूध है, कितना, हम तो कुछ नहीं खाए, ऐसा है, बहुत सारे दूध है। सो ये पड़ा दूध, जो दूध है दूध की पात्र है, दूध का विषय में कौन नहीं जानता, लेकिन ये भरपूर ये जो पात्र भरपूर दूध है, इसी दूध में किसी ने एक बूंद शराब शराब वाइन वाइन एक बूंद शराब डाल दिया। आई बात समझ में? दूधों का भरपूर पात्र है पूरा एकदम भरपूर, लेकिन इसमें किसी दुष्ट व्यक्ति ने एक बूंद दारू फेंक दिया, बस हो गया। महाप्रभु जी ने ये उदाहरण दिया, प्रभु कहे पूर्ण जैसे दुख देर कलश, महाप्रभु जी ने ठीक ये बताया चैतन्य चरितम, प्रभु कहे पूर्ण जैसे दुख देर कलश सुरा बिंदु पाते के हो ना करे परश, एक बूंद अगर सूरा मदिरा वाइन गिर गया उसका अंदर में सारे बेकार हो गया। तमाम जिंदगी गुरु विष्णु का कृपा से ही मैं कर रहा हूं ये भावना कर रहे तो कभी भी अभिमान नहीं आ सकता है। मैं जो कुछ भी कर रहा हूं, जो कुछ भी बोल रहा हूं, जो कुछ भी लिख रहा हूं, जो कुछ भी सेवा कर रहा हूं, सब गुरु जी का कृपा के द्वारा मैं कर रहा हूं, ये अगर भाव रहे तो मेरा जिंदगी में अपराध होने का कोई चांस नहीं है। क्यों? मेरा तो अपनापन है नहीं, अपनापन है ही नहीं तो अपराध कौन करेगा। जब अपनापन रहता है, जब जब अपनापन मैंने किया, मैं फलाना हूं, मैं मिनिस्टर हूं, मैं स्पोर्ट्समैन हूं, मेरे को ये करना, ये तो ये जब तक रहे तब तक इसको मुश्किल है, इसका लिए मुश्किल है। अपनापन नहीं है, संपूर्ण रूप से समर्पित आत्मा है, इसका जिंदगी में अपराध होने का कहां चांस है।
संपूर्ण रूप में निवेदित आत्मा है, समर्पित आत्मा है, तमाम चीज कर रहा है, करने का बावजूद वो नहीं बोल रहा है कि मैंने प्रवचन दिया, मैंने लिखा, मैंने किया, पैसा लाया, कुछ नहीं बोलता। क्यों? वो जानता है सब गुरु की कृपा के द्वारा हो रहा है, सब गुरु की कृपा, मैं कुछ नहीं हूं। ऐसा अगर हो जाए तो उसका जिंदगी में अपराध कहां से आएगा? अपराध तो आता है, आता है, हाँ अनजाने में कुछ हो जाता है, हो सकता है अनजाने में, वो भी भगवान रास्ता खोल देता है, समाधान हो जाता है। तो एक पात्र कटो, एक पात्र भरती दूध है, उसी में एक बूंद अगर सूरा पात हो जाए, मतलब अभिमान आ जाए, तो मेरा सारे गुरु वैष्णव का सेवा छूट गया, छूट गया सारे। बहुत मुश्किल की बात है, जिसका पास मैं ये सब गहरा सिद्धांत तो बोलने के लिए जाऊं, वो गुस्सा हो जाए, वो समझेगा तो नहीं, उल्टा अपराध कर बैठेगा, पूरा अपराध कर देगा। एक व्यक्ति ने उल्टा विचार किया, कैसे, जैसे एक महात्मा है, हमारा गुरुवर्ग है, बड़ा भारी सुंदर गुरुवर्ग है, पवित्र चरित्र है, लेकिन ये समोसा खाने का इसका शौक है थोड़ा, ये भाई अन्नाभिलाष मत बोलो, ठीक है। भक्तिवल्लभ तीर्थ गोस्वामी महाराज जी समोसा लेकर एक एक करके महाराज जी को अपना प्लेट में दे रहा है और महाराज जी खा रहे हैं और अपना शिष्यों को तीर्थ महाराज कह रहे, आप जानते हो महाराज कितना समोसा खा सकता है, जानते हो ना, हैं समोसा, लेकिन वैष्णव पा रहा है, महाराज कोई दोष नहीं देखा, वैष्णव पा रहा है ना, कोई दोष नहीं देखा, महाराज जी कुछ है नहीं, तो किसी भक्तों ने समस्या लाया, इसको अपना हाथ से किसी को दिया, तो वैष्णव का स्पर्श कर लिया तो प्रसाद बन गया, लेकिन आदमी को विश्वास नहीं है, विश्वास नहीं है, जाने अनजाने में अपराध कर देता है, अपराध कर देता है, जा चलो कोई बात नहीं। तो ये जो वैष्णव अपराध, मैंने बहुत सारे प्रचार किया, सारा पृथ्वी में, समझो ये, टेक इट फॉर ग्रांटेड, समझो कि मैंने सारा पृथ्वी में प्रचार किया। अच्छा, सारा पृथ्वी में अगर प्रचार किया तो ठीक है, तो प्रचार मतलब भगवान का सेवा जितना हम करेंगे उतना ही मेरा दिल में विनम्र भाव पैदा होगा, होगा कि नहीं? जितना ही हम भगवान का सेवा करें उतना ही मेरा दिल में अकॉर्डिंग टू दैट प्रोपोर्शनेट मेरा अंदर में दैन्य पैदा होगा, होगा ही होगा, इसका कोई दूसरा रास्ता नहीं। जैसे रूप गोस्वामी पाद इतना सेवा किया कि भगवान श्री कृष्ण उछल पड़े, मेरा रूप है गौरांग महाप्रभु, फिर भी रूप गोस्वामी पाद रसामृत सिंधु लिखने का पहले बोल रहे हैं, बराक रूप ओपी, मैं गिरा हुआ इंसान हूं, मेरा इतना साहस है, देखो विचार करो, रूप गोस्वामी पाद बोल रहे हैं, बराक रूप ओपी अहम, मैं बराक रूप हूं, गिरा हुआ हूं, फिर भी मैं इतना हिम्मत करे, ये भी ठाकुर जी का कृपा से, देखो क्या दैन्य है, इतना दुनिया भर का सेवा किया, राधा रानी को संतुष्ट करके उसका गोदी में चला गया, फिर उसका बाद भी रूप गोस्वामी पाद ऐसा दैन्य कर रहा है, बराक रूप ओपी अहम, मैं बराक रूप हूं,
फिर भी मेरा इतना हिम्मत है मैं ये भक्ति का रसामृत सिंधु का इतना बड़ा हिम्मत है मेरा अंदर और हाँ ठाकुर जी का कृपा से। सनातन गोस्वामी जी कितना सेवा किया है, कितना सेवा किया है और जितना सेवा किया उतना ही दैन्य है, दैन्य है ना। जब दसम स्कंदों का टिप्पणी कर रहे हैं उसमें रसलीला वेणुगीता का चर्चा हो रहा है, रास पंचाध्याय का व्याख्या कर रहे हैं, सनातन गोस्वामी पाद दैन्य की सागर में डूब गया और बोल रहे हैं मैं भला क्या समझूं, मैं गिरा हुआ इंसान हूं। हे गोपियों, हे राधा रानी, हे गोपियों, आपका भाषा, आप लोगों का भाषा भगवान श्री कृष्ण समझता है और भगवान श्री कृष्ण का भाषा आप समझते होंगे, लेकिन मैं कहाँ का हूं। मैं जो ये लिखने की हिम्मत किया यही तो मेरा धृष्टता है, एडासिटी है, आप क्षमा करें कि मैं इसका टिप्पणी लिख रहा हूं, इतना हिम्मत है मेरा अंदर में। हाय हाय, कृष्ण का भाषा गोपी लोग समझता है, गोपियों का भाषा कृष्ण समझता है, दूसरा दुनिया का कोई भी बाप नहीं है, कोई बाप नहीं है इस बीच में खड़ा रहे, इस बीच में कोई खड़ा रहे संभव नहीं। एक कृष्ण समझे, गोपियों का भाषा, गोपियों का भाषा गोपियों, गोपियों का भाषा कृष्ण समझे, कृष्णों का भाषा गोपी समझे, बीच में कोई थर्ड पर्सन नहीं है हु कैन अंडरस्टैंड व्हाट दे आर स्पीकिंग व्हाट दे आर डूइंग, एक भी नहीं है। ये सनातन गोसाई गिर गिराकर रो रहा है और प्रार्थना कर रहा है, देखो मेरा बस का काम नहीं है, अगर आप लोग मेरा धृष्टता क्षमा करके थोड़ा शक्ति संचालित कर दो तो मैं इस विषय आधार पर, आप लोगों का कृपा का आधार पर मैं कुछ चेष्टा करूं, इतना बोल सकूं। कृष्णदास कबीरदास गोस्वामी देखो क्या कुछ नहीं किया, कृष्णदास कबीरदास गोस्वामी जी ने क्या कुछ नहीं किया, जो सेवा का कोई तुलना अनंत ब्रह्मांड में संभव है। फिर कृष्णदास कबीरदास गोस्वामी कह रहे हैं मेरा मापिक गिरा हुआ इंसान दूसरा नहीं है, जगाई मादाई होते मुई से पापिष्ठो, पूरी शेर कीट होते मुई से लोगिष्ठो, मोर नाम जय लय तार पाप हय, मोर नाम जय सुने तार पुण्य क्षय, एमन निघृण्य मोरे, एमन निघृण्य मोरे केबा कृपा करे एक नित्यानंद बिनु जगत माधारे, मेरे को बचाने वाला कुछ नहीं है, सारे गिरा हुआ, सारे कीड़े मकोड़े गिरा हुआ जीवात्मा का जो एकमात्र शेल्टर है बलदाव नित्यानंद, यही मेरा सहारा है और कोई नहीं है। तरह तरह का दैन्य प्रकाश की ये भी अंतर से, ये भी बना बना के नहीं बोला है, ये बना बना के नहीं बोला, अंतर से बोला कितना दैन्य है देखो। मतलब माने क्या हुआ, बोले जितना जो सेवा करे उसका दैन्य उतना ही बढ़े, उल्टा हो गया आपका जिंदगी में। आप बोला मैं दुनिया भर के प्रचार कर दिए, अरे आप दुनिया भर के प्रचार किया तो ठाकुर जी बोलेगा ना, आप क्यों बोला, ये अभिमान है आपका, आपका अभिमान है, आप गिर गया आपने, ऐसा नहीं बोलना संभव नहीं, किसी ने कुछ नहीं किया, सब फालतू है, सब धोखेबाज है, बदमाश है, अरे हमने प्रचार किया, ये बोलना उचित नहीं है ना। हमारा गुरुवर्गो जो गुरुवर्गो हमारा प्रोपा जी का अनुगत्य किए, बाकी का बात छोड़ो, उसका बात उठाने का कोई दरकार ही है नहीं। पैशन्नो ब्रोण प्रीतो वैगुण्यो कीट कलितो, क्या बोल रहा है कृष्णदास कबीरदास जी, वैगुण्यो कीट कलितो, कृष्णदास कबीरदास गोस्वामी कह रहे हैं वैगुण्यो कीट कलितो पैशून्य व्रणप्रीतो दैनार नवे निमग्न हम श्री चैतन्य वैद्यमाश्रय। आई बात समझ में, कितना सेवा किया राधा रानी का सहेली
प्रियनाम सखी, लेकिन दैन्य के सागर में डुबकी लगाया। मतलब ये है जितना सेवा करोगे उतना ही दैन्य आपका जिंदगी में आएगा, ये इसका कोई दूसरा रस्ता नहीं। विष्णु वैष्णव निंदा परित्याग करना और गुरुचरण का आश्रय करना जरूरी है। गुरुचरण आश्रय के बारे में मैंने बहुत लंबा चर्चा किए हैं, बहुत पहले, पिछले 8 महीना पहले, 1 साल 2 साल पहले बहुत सारी चर्चा की। कैसे आश्रय लोइया भजे, आश्रय लोइया भजे तारे कृष्ण नहीं तजे, आश्रय लोइया भजे तारे कृष्ण नहीं तजे, आर सब मरे अकारण। मतलब आश्रय लेके जो भजन करता है वही बच जाता है, लेकिन बाकी मरता है। आश्रय लोइया भजे तारे कृष्ण नहीं तजे, उसको कृष्ण कभी भी फेंकता नहीं, आर सब मरे अकारण, बाकी ऐसे मरता है, अपना जीवन जिंदगी गंवा देगा। माया देवी का चरण में, माया देवी का चरण में दे देगा। बचपन में सुना करता था मायर भोगे, दोस्त लोग बोलता था मायर भोगे, अर्थात मैया का, माया देवी का भोग में जाओ, यही बात है। तो ऐसा जो है वैष्णव निंदा गुरुचरण आश्रय, वैष्णव निंदा बिल्कुल नहीं करना है, जाने अनजाने में कुछ हो जाए, अनजाने में भी अगर गुरु जी का वैष्णव का उपेक्षा हो जाए। एक उदाहरण दे दे आपको समझ में आएगा, एक उदाहरण दे दे आपको समझ में आएगा, बहुत क्लियर हो जाएगा। मैं गोवर्धन में रहता था, एक जगह मंदिर का छत का ऊपर एकदम इतना गर्म है उसमें रहता था, और हरि कथा बोलते थे उधर, गोवर्धन परिक्रमा करते थे, कहाँ जाए बोलो, लड़ाई झगड़ा मेरे को अच्छा नहीं लगता, तो मजबूरी है। बहुत दिन रहा गोवर्धन में, दान घाटी में, एक आगे चलकर गिरिराज महाराज का सामने एक मंदिर में रहा। वहाँ एक बाबा है जिन्होंने हमको बुला के लाया था, इस बाबा का नाम है निमाईदास बाबा। इन्होंने अपना 14-15 साल का उम्र में इनके गुरुदेव का साथ आ गया गिरिराज, तब से यहाँ है। खैर छोरो कोई बात, दो भाई आया था, दो भाई, इन ये छोटा भाई है निमाईदास बाबा, ये बड़े बूढ़े हैं, मेरे से बहुत उम्र वाले हैं बहुत। इन्होंने एक दिन मेरे को रो रो कर बोला, इन्होंने मेरा साथ 84 कोस किया, और बोला महाराज हम जिंदगी भर गोवर्धन में रहा कभी भी 84 नहीं किया, आप मेरे को थोड़ा कृपा करके करा दो। हम बोले हम कृपा करने वाला कौन है, आप इतना उम्र वाले, नहीं नहीं आप कृपा करो तो हो जाएगा। तो अपना शिष्य को लेकर उन्हें हमारा पीछे पीछे चला, असंभव है, इट इज ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल, फिर भी ये 84 कोस लगाने में समर्थ हो गया था, चलो कोई बात नहीं। इन्होंने एक दिन मेरे को बताया, मैं गुरुचरण में बहुत अपराध किया। अमर आप कैसे अपराध किया, कैसे, इसका, इनके गुरुजी का नाम है मथुरा मोहनदास बाबा जी महाराज, प्रभुपाद का हरिनाम दीक्षा, प्रभुपाद का शिष्य है। इनके बारे में लिखने के लिए मेरे को बताया था, मैंने लिखा था लिफलेट, उसमें मथुरा मोहनदास बाबा जी महाराज का जीवनी दे दिया, वहां लिखा हुआ है। और मथुरा मोहनदास बाबा जी महाराज का शिष्य है, मथुरा मोहन बाबा जी महाराज नामानंदी बाबा है, कृष्णदास बाबा जी महाराज उसके पास जाते थे, बड़े गुड़ी भाई है कृष्णदास बाबा जी महाराज, इनके पास जाते थे। तो ये नामानंद में विभोर रहते थे गिरिराज में। एक दिन बहुत सारे ऐसा घटना है, अभी जब हरिकथा सुनते सुनते मेरे को उन्होंने लाया भूतेश्वर में, हरिकथा सुना और हमको जोर जबर से बाबा हमारे पास चलो, हमारे पास रहो, अब हरिकथा बोलोगे अच्छा लगेगा मंदिर में, हम चलो कोई बात नहीं, रहने के लिए तो एक जगह चाहिए, चलो कोई बात नहीं। तो इन्होंने बोला मैं बीच बीच में गुरुचरण में कितना अपराध कर दिया, मेरे को अभी एहसास हो रहा है,
पहले ऐसा नहीं, क्योंकि हरिकथा सुना नहीं, आपका हरिकथा सुनते सुनते या हमको लगता है कि मैंने बहुत सारे अपराध कर दिया। एक दफे गुरुजी प्रसाद पाने का बाद हमको बुलाया, ए इधर आ जा प्रसाद ले ले। हमने बोला हमने प्रसाद पा लिया, आप पालो, आपका ये हम पाएंगे नहीं। देखो ध्यान दे ये बात पर, गुरुजी उसको प्रसाद देना चाहा और इन्होंने बोला मैंने पा लिया, अब मेरे को पाने की इच्छा नहीं, आप पालो। अब देखो गुरुजी प्रसाद देना चाहता है, गुरुजी साक्षात प्रसाद देना चाहता है, ये बोला हमने पा लिया। कैसा अपराध है, हो गया। बहुत सारे ऐसा अपराध किया है, तो ऐसे ही उपेक्षा हो जाता है, अजाने अनजाने में वैष्णव अपराध हो जाता है। बहुत सेंसिटिव गुरु सेवक जो गुरु जी का सेवा करे, इतना बड़ा सेंसिटिव हो जाए वो, इसका इतना बड़ा सेंसिटिविटी हो जाए, ये जरा सा भी गलती नहीं कर सकता, जरा सा भी गलती नहीं। गुरु जी का साथ भेदभाव करे, ये मेरा खाना है, ये आपका खाना है, आप ये खा लो, ये आप ये खा लो, इसका भोजन कर लो, भेदभाव। कम से कम गुरु जी के सामने ये तो भयंकर अपराध हो जाएगा, लेकिन आदमी जानता नहीं। अगर गुरु जी कुछ चीज पा रहा है, उनको बोले तुम भी ये पाओ, थोड़ा बहुत पाओ, ना ना आप पाओ, ये सब हम नहीं पाते, ये सब आप पाओ। जब गुरुजी बोल रहा है, वैष्णव बोल रहा है, अपना हाथ लगाया, ये भी विशुद्ध है, एक इसका जो बनाया है इसमें कोई गलती नहीं है, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है। जब वैष्णव पा रहा है तो तुमको बोल रहा है थोड़ा बहुत तुम भी पाओ, ना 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 आप ये पालो, ये सब आप नहीं पाते, ये सब आप पालो, हो गया अपराध। कैसे कैसे भजन से छुटकारा मिलता है, देखो छुटकारा मिल जाता है भजन से, हैं? वृंदावन में सूखा रोटी और ब्रजवासी लोगों का सब्जी भी नहीं है, ऐसा भोजन करके आनंद से रहा, कभी सोचा नहीं प्रोटीन विटामिन कहां से मिलेगा, ठाकुर जी का कृपा से ही पाया, जो मिला वही पाया। गोवर्धन में रहा, वहां भी कुछ दूध नहीं, कुछ नहीं है, जो मिला वही पाया, प्रोटीन विटामिन मिनरल्स कुछ नहीं सोचा। कभी गुरु जी का मठ में जो लाइन में जो कुछ भी प्रसाद में हो पाया, कभी नहीं बोला। जब गोद्रुम में लेखा शुरू किया, वहां भी भिक्षा का एक थोड़ा चावल और एक कुछ भी बना लिया, बस इसी पाके जिंदगी भर ये सब करते आया। आज क्या हुआ, कोई बादाम बेचता है, कोई ये बेचता है, वो बेचता है। मैं हंसी लगता है, तब कहां था कुछ नहीं, यही खाके यही भोजन करके प्रसाद इतना सेवा किया, गोवर्धन परिक्रमा किया। किसी महाराज ने मेरे को बोला, मैंने हंसी उड़ाई, उन्होंने मेरे को एडवाइस दिया, महाराज आप रोज गोवर्धन परिक्रमा लगाते हो, आपको एक लीटर मिल्क पाना चाहिए। अरे अरे, एक लीटर मिल्क सनातन गोसाई कहाँ से मिल्क पाया, रूप गोसाई प्रभुपाद जी 200 ml मिल्क, वो भी मठ में, जब बाद में, पहले तो कुछ नहीं। अब व्रत के टाइम पे तो सोचो मत। ऐसा करते करते आदमी क्या होता है, उसका कंसेप्शन ऐसा गिर जाता है, ये भजन से दफा हो जाता है, गुरु जी का सामने अपना प्रशंसा करना शुरू कर देता है, अपना जो डिग्निटी है ये स्थापित करना चाहता है। कितना बड़ा अपराध है गुरु जी के सामने, अपना सुपीरियरिटी, अपना जो पोजीशन है ये दिखाना चाहता है। ऐसे करते करते गुरु वैष्णव का पाचरण अपराध करते हुए गिर जाता है। हमने कभी नहीं बोला गुरु जी का उधर कुछ नहीं मिला, कुछ नहीं मिला, क्या खा के जिंदगी ऐसे ही चल रहा है। यहां तक भी हुआ, भंडारा में सब
मठ का तरफ से कोई उत्सव, सारे बंटवारा कर दिया, कुछ प्रसाद बचा नहीं, कुछ नहीं है, बस चावल और आलू उबाल दिया और पा लिया आनंद से। कहां से मेरा शक्ति ठाकुर जी दिया है, गुरु जी वैष्णव लोग, ये तो वही लोग जानता है, मैं जानता नहीं। पिछले पांच दस साल से थोड़ा थोड़ा बदलाव, थोड़ा पांच साल से आदमी थोड़ा दे, फल का तो निशाना ही नहीं है, कभी जिंदगी में देखा ही नहीं, भजन का समय में कभी चिंता ही नहीं कर सकता। एकादशी में आलू उबाल लो और नमक का साथ थोड़ा, और वो कुकुम्बर है थोड़ा, केला फैला थोड़ा बहुत, फल तो देखा ही नहीं, आंखों में देखा नहीं, खाने का बात तो दूर है, फिर भी तो जिंदा हूं, ठाकुर जी का कृपा है। तो इसीलिए कैसे कैसे गुरु वैष्णव का अवहेलन जाने अनजाने में हो जाता है, मूर्ख लोग जानता नहीं, समझता नहीं, कैसे कैसे हो जाता है, अपराध हो जाता है, जानता नहीं। तो विष्णु विषम निंदा परित्यक्त, और गुरु पदाश्रय का मतलब है, मैंने पहले ही बताया, नेक्स्ट वीक जब चर्चा करें हम इसका बारे में और थोड़ा चर्चा करने का इच्छा रखते हुए आज यहां ही चर्चा का विश्राम दे। गुरु पदाश्रय मतलब दीक्षा का पहले जिस महात्मा का महिमा देखकर, जिस महात्मा का महान महिमा देखकर मेरा दिल में एक बड़ा भयंकर परिवर्तन आया, सुंदर परिवर्तन आया, भयंकर नहीं है, भयंकर बोलने से बहुत उल्टा हो जाएगा, भयंकर था पहले, अब बड़ा परिवर्तन हो गया और सुंदर परिवर्तन, और इसी को ही मेरा जीवन जिंदगी का, जीवन जिंदगी इसी का चरण में मैंने समर्पित कर दिया, और मैं इनके चरण में, ये महात्मा के चरण में प्रार्थना किया, मेरे को बचा लो, मेरे को दीक्षा दे दो, आप बचा लो, आप सेवा में लगा लो, गुरु वैष्णव हमको सेवा में लगाएंगे, मैं अपना मनमानी सेवा में नहीं लग सकता, अपना मनमानी बहुत कुछ कर सकता मैं, लेकिन ये सेवा में गिनती नहीं हो सकता, ये सेवा में गिनती नहीं, हर पल पल में गुरु जी मेरे को सेवा में लगाएंगे, यही सेवा कहा जाता है। अपना मनमानी जो विचार है, कुछ भी क्रिया करूं, ये सेवा नहीं बोला जाएगा, सेवा का मापिक है आज्ञा का पालन करना, जो भी है खैर छोड़ो, बोका दुनिया है, क्या समझे, मूर्ख लोग भेद नहीं जाने। तो यदि जदृच्छया मत कथा दो जातो सदस्तु जो अपमानो न निर्विन्नो नाति शक्तो भक्ति योग अश्यो सिद्धि दो वांछा कल्पतरुवश्य के पासिंद व्यवश्य पतितानु पावन भो वैष्णवभ्यो नमो नमः।